दोस्तों आखिर लास्ट में क्या होता है दोस्तों, जैसे ही ये बंदा मछली पकड़ने के लिए खेत में जा रहा होता है, लेकिन यहाँ पर एक मिट्टी उभरा हुआ दिखाई दे देता है। ये बंदा मिट्टी को खोदने लग जाता है। वो जैसे खोदते हैं वहाँ पर निकल जाता है किसी इंसान का पैर। ये बंदा पूरा डर जाता है, वह तुरंत ही बेहोश हो जाता है। इसका दोस्त पीछे से आ जाता है और इधर उधर खोजने लग जाता है। ये बंदा अपने दोस्त को बेहोश दिखाई दे देता है। वो तुरंत ही अपने दोस्त को जगाने का कोशिश कर रहा होता है। जैसे ये बंदा जागते हैं, तुरंत ही ये दोनों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ये लोग घर से कुड़ाली ले आते हैं और तुरंत ही जगह को खोजने लग जाते हैं। ये लोग उसी लड़के को खींचने लग जाते हैं, लेकिन खींच नहीं पाते। आगे बढ़ने से जो अपने माँ से प्यार करते थे, इस वीडियो को कर देना लाइक और सब्सक्राइब। जैसे ये लोग लड़के का पैर को खींचते हैं, तुरंत ही खतरनाक मोटा सा अजगर सांप निकलते हैं। आखिर दोस्तों लड़का गया तो गया क्या? कमिंग सून पार्ट 2।